क्या इस धागे वाले फोन की मदद से इतना दूर अपनी आवाज को पहुंचा सकते हैं? आओ चेक करते हैं। 3 लेवल पे काम करेंगे। प्लास्टिक के ग्लास में धागा बांध दिया, ये तो सिंपल है। तो लेवल 1 पे तो आवाज क्लियर थी, आपने वेव फॉर्म देखा होगा। लेवल 2 की बारी है। इस बार उशांक सर नीचे से कुछ बोलेंगे, कुछ मधुर सा गाना गाएंगे, देखते हैं ऊपर आवाज आती है कि नहीं। और जीने को क्या सेकंड लेवल पार हो चुका है। आई होप आपको ये तो समझ में आ रहा हो कि धागा एक मीडियम का काम करता है और वाइब्रेशन को एक जगह से दूसरी जगह लेके चला जाता है। अब उशांक सर वहां उधर देखो भाई, उधर देखो, इतनी दूर से बालकनी पे खड़े होके कुछ गाना गाने वाले हैं और यहाँ से हम लोग आवाज कर रहे हैं। देखो हमें तो आवाज आ चुकी है। तो भाई साहब शॉकिंग रिजल्ट है, इतनी दूर भी आवाज आ रही है। अब कमेंट सेक्शन में बताओ क्या और दूर जाएंगे तो क्या ये काम करे?